ये जहाज़ एक जहाज़ उड़ाने लगा है ताकि एक जहाज़ का वीडियो शॉट ले सके, ताकि कुछ जहाज़ों को दिखा सके। ओह सॉरी, आई मीन अपने विजिटर्स को। खैर, ड्रोन 38 मीटर्स की हाइट पे गायब हो गया और आप सनराइज देखें। Tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà.